तो दोस्तों ये जो प्रॉब्लम आती है ये सभी मैकेनिक लोगों के लिए प्रॉब्लम आती है, क्योंकि जब भी हम गाड़ी रिपेयर करते हैं तो उसका एयर फिल्टर काट के ही उसको चालू कर देते हैं। तो इस वजह से क्या होता है कि चेक इंजन लाइट जो है स्टार्ट हो जाता है, यानी कि दिखना स्टार्ट हो जाता है। मैं गाड़ी स्टार्ट कर देता हूँ और आपको बता देता हूँ कि चेक इंजन लाइट जो है इसका आ रहा है। तो इसको किस तरीके से रिमूव किया जाए, क्योंकि आपके पास स्कैनर नहीं होता, तो तब आप किस तरीके से ये जो चेक इंजन आ रहा है उसको रिमूव कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपको जो की आती है इसको चालू कर देना है। गाड़ी को पूरा जो है चालू है, गाड़ी यहाँ पे स्टार्ट कंडीशन में गाड़ी है। तो आपके पास स्कैनर नहीं है, तो ये सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि कौन सा चेक इंजन लाइट आ रहा है, यानी कि किस वजह से आ रहा है। आपने एयर फिल्टर या फिर जो है एयरमा सेंसर की वायर काट के आपने गाड़ी चालू कर दी, तो तभी जो है इसका चेक इंजन जो है इस तरीके से आता है। तो आपको करना क्या है कि चाबी को यहाँ से बंद चालू करना है, यानी कि इस तरीके से मैं आपको दिखला देता हूँ। यहाँ पे देखिए, ये यहाँ पे आपको चेक इंजन भी दिखाई दे रहा होगा और ये मेरा हाथ भी जो है आपको दिखाई दे रहा होगा। तो सबसे पहले आपको गाड़ी स्टार्ट करना है और इस तरीके से बंद चालू कर देना है 2 टाइम या फिर 3 टाइम। तो इस तरीके से करने के बाद आपका जो है चेक इंजन चला जाएगा, रिमूव हो जाएगा। तो आपको सिंपल इस तरीके से कर देना है। तो यहाँ पे देखिए, मैंने जो है स्कैनर वगैरह कुछ भी नहीं लगाया और यहाँ पे चेक इंजन जो है चला जा चुका है। तो ये सिंपल तरीका है। तो दोस्तों ये सिंपल तरीका तो है चेक इंजन निकालने के लिए, लेकिन आप हर गाड़ी पर इसको अप्लाई नहीं कर सकते, यानी कि हर गाड़ी की चाबी घुमाकर आप चेक इंजन जो है निकाल नहीं सकते। क्योंकि जब भी आप जो है सेंसर निकालते हो, यानी कि एयरमा सेंसर आपने निकाल दिया चेक करने के लिए, या फिर कोई भी सेंसर हो गाड़ी का आपने निकाल कर उस चीज़ को चेक करने के लिए आपने निकाल दिया, और उसके बाद अगर आपको चेक इंजन आ रहा है गाड़ी में, तब आप जो है इसको अप्लाई कर सकते हो। कि आपको पता होना चाहिए कि पहला तो गाड़ी आ रही थी तब चेक इंजन नहीं था, और उसके बाद में मैंने इसको निकाला है सेंसर को, तभी जो है चेक इंजन आ रहा है। तो इस वजह से ये फॉल्ट जो है परमानेंट फॉल्ट नहीं होता। तो तब आप उसको जो है चाबी घुमाकर उसको निकाल सकते हो। अगर परमानेंट फॉल्ट अगर रहेगा तो वो चेक इंजन इस तरीके से नहीं जाएगा। तो आपको उसको स्कैनर करके ही, यानी कि स्कैनिंग करके ही उसको पहला तो फॉल्ट ढूंढ कर उसको चेक करके फिर जो है उसका स्कैनिंग करके ही निकालना पड़ेगा। अगर कोई गलती से आपको सेंसर निकाल दिया और उसके बाद चेक इंजन आ रहा है, तब आप जो है इसको बाईपास कर सकते हो, और बाईपास करके आप जो है कस्टमर को जैसे गाड़ी आई थी वैसे जो है दे सकते हो। लेकिन चेक इंजन, आपकी गाड़ी आई है पहले से चेक इंजन चेक करने के लिए और आपने इस तरीके से निकाल के दे दिया, तो इंजन में कुछ फॉल्ट होगा तभी जो है चेक इंजन आया होगा। तो आप पहला चेक करिए कि चेक इंजन कौन सा है, क्यों है और क्यों आ रहा है चेक इंजन। उसके बाद जो है इस तरीके से आप निकाल सकते हो, या फिर आप जो है चेक करने के लिए आपने स्कैनर लगा दिया तो स्कैनर से ही काट दीजिए उस चेक इंजन को। तो अगर आपने सेंसर निकाल दिया तो आप जो इस तरीके से निकाल कर उनको दे दीजिए। अगर गाड़ी स्पेशली चेक इंजन चेक करने के लिए आई है तो उसको स्कैनर लगा के ही चेक करना पड़ेगा। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। अगर वीडियो समझ में आए तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और देखते रहिए आईजी गैरेज चैनल।